क्या आपके भी टीवी ऑन करने पर आवाज़ तो आती है लेकिन पूरा का पूरा स्क्रीन काला रहता है? दोस्तों इस प्रकार का प्रॉब्लम एलईडी टीवी के अंदर एलईडी बैकलाइट खराब हो जाने की वजह से आती है। इस प्रकार का एलईडी टीवी के अंदर जो है दोस्तों, एलईडी टीवी के अंदर इस प्रकार का एलईडी बैकलाइट होता है। इसी लाइट की वजह से एलईडी टीवी के अंदर रोशनी आती है और रोशनी आपको पिक्चर में दिखने को मिलता है। अगर ये लाइट ख़राब हो जाएगी तो आपके एलईडी टीवी में से आवाज़ तो आएगी लेकिन पिक्चर नहीं आएगी, रोशनी नहीं आएगी। तो इस प्रकार का एलईडी टीवी के अंदर एलईडी बैकलाइट ख़राब हो जाए तो उसको आप किस प्रकार से चेक कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल आसान तरीक़ा से एलईडी टेस्टर के माध्यम से। इसी पर आज का वीडियो रहने वाला है। यदि आप इलेक्ट्रॉनिक्स का काम सीखते हैं या फिर इस फील्ड में नए हैं तो ये वीडियो आपके लिए सोने पर सुहागा से कम नहीं है। तो वीडियो में आपको कुछ बेहतर सीखने को जरूर मिलेगा। चलिए हम आपको स्टेप बाय स्टेप इस एलईडी बैकलाइट को चेक करने के लिए सिखाएंगे। और हम भी नहीं जानते हैं कि टोटल 16 प्रकार का मेरे पास स्ट्रीट लाइट है, इसमें कौन सा सही है कौन सा खराब है ये हमें भी नहीं पता। आपके सामने लाइव चेक करेंगे और लाइव को ख़राब जो होगा उसको अलग कर देंगे, बढ़िया जो होगा उसको अलग कर देंगे और आपको सिखा भी देंगे कि इसको किस प्रकार से चेक किया जाता है। देखिए दोस्तों, ये है एलईडी टेस्टर। यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ सुपर एलईडी टेस्टर। तो दोस्तों किसी भी एलईडी टीवी के अंदर जो किसी भी एलईडी टीवी के अंदर अगर बैकलाइट को चेक करना हो तो सबसे आसान तरीका दोस्तों इस एलईडी टेस्टर के माध्यम से आप उसका बैकलाइट चेक कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम लगाते हैं बिजली के 220 वोल्ट पे। यहाँ से लगाएंगे, देखिए इसमें लाइन आ चुकी है। यहाँ पे दोस्तों इसका ऑन ऑफ स्विच भी रहती है, तो कई बार यहाँ से अगर बंद रहेगा तो लाइन नहीं आएगा, यहाँ से ऑन करने पर इसमें लाइन आ जाता है। दोस्तों टोटल 300 वोल्ट है इसका वोल्टेज रेंज, मतलब 0 से 300 वोल्ट तक आप इसमें एलईडी का जो लोड है दे सकते हैं, चेक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों इसमें टोटल 2 प्रोब होता है, एक पॉजिटिव का एक निगेटिव का। दोस्तों किसी भी लाइट को चेक करने के लिए आपके पास पॉजिटिव और निगेटिव यानी प्लस और माइनस 2 ही टर्मिनल मिलेगा। यहाँ पे देखिए है जो टोटल 16 प्रकार का अपने स्ट्रीट लाइट रखे हुए हैं। आप देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 टोटल 16 प्रकार का यहाँ पर लाइट है। तो चलिए हम फटाफट एक एक लाइट को चेक करते हैं और अभी आपके सामने चेक करके दिखाते हैं। तो पॉजिटिव को पॉजिटिव प्रूफ लगाना है, निगेटिव को निगेटिव लगाना है। और देखिए यहाँ पे ये देखिए ये लाइट पूरी तरह से ठीक है, मतलब सारा का सारा लाइट जल रहा है तो ये सही है। उसी तरह से दूसरा को भी चेक करेंगे दोस्तों, ये भी देखिए ये भी सही है। तीसरा को चेक करेंगे, पॉजिटिव पे पॉजिटिव, निगेटिव पे निगेटिव रखेंगे और उसके बाद अगर जल रहा है तो सही है, नहीं जल रहा है तो ख़राब है। दोस्तों ये जो बैकलाइट है ये बिल्कुल ख़राब है, ये सही नहीं है, इसको यहाँ से हटाएंगे। इसमें दोस्तों कौन सा सही है कौन सा ख़राब है हमें भी नहीं पता, आपके सामने हम भी चेक कर रहे हैं और आप भी सीख रहे हैं कि किस प्रकार से इसको चेक किया जाता है। देखिए पॉजिटिव पॉजिटिव निगेटिव निगेटिव लगाते हैं, देखिए ये भी दोस्तों ख़राब है, तो इसको भी यहाँ से हटाते हैं। अगला को चेक करते हैं, देखते हैं। आप देखिए इस प्रकार से आप जितना भी लाइट है सबको बारी बारी से चेक कर सकते हैं। देखिए ये जो लाइट है सभी का सभी जल रहा है, तो मतलब ये जो है लाइट बिल्कुल सही है, ये सही है। अगला को चेक करते हैं, यहाँ पे पॉजिटिव है और इस साइड निगेटिव है। दोस्तों पॉजिटिव निगेटिव को ध्यान में रख करके चेक करें, नहीं तो आपको गलत रीडिंग मिलेगी और गलत डिसीजन आप ले सकते हैं। चलिए अगला को चेक करते हैं। तो पॉजिटिव को पॉजिटिव, निगेटिव को निगेटिव पे रखिए और उसको इस प्रकार से चेक कर लीजिए। देखिए ये लाइट ख़राब है, इसको भी यहाँ से हटाते हैं। आगे का जो लाइट है उसको चेक करते हैं। यहाँ पे देखिए इस प्रकार से ये पूरी की पूरी लाइट जल रही है, आप देख पा रहे हैं, मतलब ये भी लाइट बिल्कुल सही है। अगला लाइट को चेक करते हैं, देखिए ये भी सही है। चलिए आगे चलते हैं, ये भी सही है दोस्तों। आगे चलते हैं, ये भी सही है। देखिए मतलब तो दोस्तों जो जल रही है वो बिल्कुल सही है, अगर जो नहीं जल रहा है या फिर एक जो 2 जल रहा है तो भी खराब माना जाएगा। देखिए पूरी की पूरी जल रही है, एक इसमें नहीं जल रही है। आप देखिए ध्यान से, ये जो स्ट्रीट लाइट है ये वाला जो आप देख पा रहे हैं इसमें एक नहीं जल रही है, बाकी सब जल रही है। देखिए सबसे अंतिम वाला नहीं जल रही है, इधर से दिखाई तो नज़दीक से हम इधर कर देते हैं। आप ध्यान से देखिएगा, सारा का सारा लाइट जल रही है लेकिन एक लाइट इसमें नहीं जल रही है। देखिए वो जो लाइट है नहीं जल रही है, सबसे कॉर्नर पे जो लगा हुआ है वो नहीं जल रही है। तो भी इस जो लाइट है इसको ख़राब माना जाएगा। ये होगा क्या जानते हैं दोस्तों, आपके टीवी में लाइट तो आएगी लेकिन पिक्चर तो आएगी लेकिन एक कोना में धुंधला रहेगा, काला रहेगा। अगर इस प्रकार का अगर प्रॉब्लम आपके एलईडी में आती है तो आप समझ आइए कि आपका जो बैकलाइट है पूरी तरह से नहीं जल रहा है, उसमें कुछ लाइट जल रही है, कुछ लाइट ख़राब हो चुकी है। चलिए अगला को चेक करते हैं। देखिए इसमें सारा का सारा लाइट जल रही है, मतलब ये सही है। इस तरह से दोस्तों अगला को चेक कर लें। देखिए बिल्कुल सही है। आगे चेक करते हैं, बिल्कुल सही है।
आगे चेक करते हैं, बिल्कुल सही है। मतलब दोस्तों इसमें कुछ लाइट सही थी, कुछ लाइट खराब थी। तो दोस्तों अभी आपने देखे कि हमने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि टोटल 16 प्रकार का जो एलईडी बैकलाइट होता है, अभी हम आपके सामने टोटल 16 प्रकार का एलईडी बैकलाइट को भी चेक करके दिखाए। तो भी एलईडी सिस्टम के माध्यम से तभी इस प्रकार से अगर दोस्तों अगर एलईडी टीवी के अंदर जो बैकलाइट लगा होता है उसको अगर आप चेक करना चाहें तो मार्केट से इस प्रकार का एलईडी टेस्टर खरीद लें। मात्र 500-600 रुपये का आराम से मिल जाता है। किसी भी एलईडी टीवी के दुकान वाले आपको दे देंगे, या फिर जहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक सामान बिकता है वहाँ से आप इस प्रकार का टेस्टर परचेस कर लें। और बिल्कुल इस प्रकार से आप बिल्कुल आसान तरीक़ा से किसी भी एलईडी के अंदर लगे एलईडी बैकलाइट जो होता है उसको आप बिल्कुल आसान तरीक़ा से चेक कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।